These are some of the confusing prepositions. Annoyed with and annoyed at. When we are angry or we are dissatisfied with some person or a human being, we use annoyed with. As for the example, the teacher was annoyed with mischievous students. When teacher was annoyed with students, we used with. But why for? For what thing? Kis cheez ke liye naraaz the? Annoyed at a thing. Jab hum kis cheez ke liye naraaz hote hain, uska zikr karte hain, to annoyed ke saath at ka use kiya jata hai. The teacher was annoyed at my absence. As I was absent, therefore the teacher was annoyed at me. Got it? Similar is the case with complain against and complain about. When we complain with reference to a person, jab kisi vyakti ki shikayat ki jati hai, we use complain against. And when we complain in reference to something or some matter, kisi vishay ke bare mein jab shikayat ki jati hai, uske liye about aata hai. Jaise, she complained about poor network in her area. Okay? Die off. When someone dies with a usual reason, we use died off. She died of cancer. When the reason is very unusual, uncommon, then we use die from. She died from hunger. Beside, by the side of, in proximity. When something is located or situated in your proximity or nearby you, jab koi cheez aapke paas sthit hoti hai, uske liye hum beside lagate hain. The cow was grazing beside my field. Where the cow was grazing, kahan chal rahi thi? Mere khet ke paas. To wo nearness ko show karne ke liye, nazdiki ko show karne ke liye, beside. Ise beside ke saath jab s lag jata hai, it becomes besides and the meaning changes entirely. Puri tarah se iska meaning badal jata hai. In addition to, besides a dictionary, I want two textbooks. Ke dictionary ke alawa mujhe do textbooks aur chahiye. Ke atirikt ya ke alawa uske liye besides aur ke pass ke liye beside. Speak of, speak about, speak on and speak out. Speak of, it's usually describing something definite. Jab aap kisi certain cheez ko jiske liye aap bahut sure ho describe karte hain, then we use speak of. That you know or witness, jis cheez ko aap jante ho, jise aapne khud se dekha ho, jab aap uske bare mein kuch kahenge, we use speak of. People spoke of their fear as the flood water rose. Mean when people confronted a flood, they gave out their reaction. Jab sab log ek flood mein phas gaye, sab ne apne reactions diye, apne fear ke bare mein bataya. And in detail, jab bahut detail mein koi cheez batai jaye, uske liye speak of. And when you just give general statement, jab aap ek samanya sa statement dete hain, uske liye hum speak about ka use karte hain. Speak about, when you speak about something, it's usually a more general discussion. We spoke about fear. Mean we all talked about our fears. Hum sab ne apne fear par charcha ki. Lekin when I give you a specific situation, jab aapko ek situation de di jati hai aur sabka alag alag reaction us par aata hai, uske liye speak of. Speak on, when we deliver a lecture, we talk on a topic. Jab kisi vishay vishesh par kuch baat kahi jati hai, tab uske liye speak on aata hai. Jaise, this evening I am going to speak on the changing concepts of morality in various ages. Ke alag alag yugon mein morality ka concept kis tarah se change ho raha hai, is mudde par, is subject par, is vishay par jab kuch bola jayega, uske liye speak on aayega. Clear? Speak out mean to say something loudly at a high pitch. Jab aap bahut unchi awaz mein zor se kuch kehte hain, uske liye speak आउट आता है. और जनरली इट इज़ यूज फॉर अनाउंसमेंट्स. अनाउंसमेंट करने के सेंस में भी आता है. जैसे द प्रिंसिपल स्पोक आउट द नेम्स ऑफ प्राइज विनर्स. बिटवीन, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट बिटवीन इज यूज फॉर टू पर्सन्स और टू थिंग्स. बट एक्सेप्शंस आर देयर समटाइम्स व्हेन द थिंग्स टॉक अबाउट और द पर्सन टॉक अबाउट. जिन लोगों के बारे में, जिन चीज़ों के बारे में बात हो रही है, उनमें एक कॉमन लिंक, कोई कॉमन कनेक्शन हो, तो दो से ज़्यादा होने के बावजूद भी
हम अमंग नहीं बिटवीन का यूज करते हैं, जैसे इंडिया लाइज बिटवीन चाइना, पाकिस्तान, नेपाल एंड बांग्लादेश। इंडिया की लोकेशन कहाँ है? इन सब के बीच में है। ऑल दीज आर नेबरिंग कंट्रीज, सब में कुछ कॉमन है, इसलिए ये चार थे, फिर भी हमने बिटवीन का यूज किया। देयर इज अ ट्रीटी बिटवीन द फोर पावरफुल कंट्रीज, चार पावरफुल देशों के बीच संधि हुई, तब भी हमने बिटवीन का यूज किया, बिकॉज दे ऑल आर पावरफुल, दे आर ऑन अ सिमिलर प्लेन, वो एक ही धरातल पर है सब। टुमारो, यस्टरडे, टुडे, लास्ट वीक, नेक्स्ट मंथ एटसेट्रा, दे डोंट टेक टाइम एक्सप्रेसिंग प्रेपोजिशन बिफोर देम। जिन सेंटेंसेस में ये वर्ड्स और यूज किए जाएं, लास्ट ईयर, यस्टरडे, टुमारो, उनमें हम लोग प्रेपोजिशन का यूज नहीं करते। आई सॉ हिम लास्ट ईयर, इन लास्ट ईयर नहीं कहेंगे। वर्ब्स लाइक आस्क, एंटर, डिस्कस, रीच, अटैक, describe, answer, approach, resemble and climb, don't take preposition after them, और इन सब के बाद में preposition नहीं आता है, ठीक है? इनके पहले नहीं आता और इन words के बाद में नहीं आता। We discussed the case, I reached there, they attacked me, हम ये नहीं कहेंगे उन्होंने मुझ पर attack किया, they attacked on me, that's incorrect, they attacked me, got it? जस्ट मेमोराइज दीज वर्ड्स, इन्हें याद कर लीजिए और जब ये वर्ड्स यूज हों तो इनके जस्ट बाद में आप प्रेपोजिशन का यूज नहीं करेंगे। इफ अ पर्सन इज एड्रेस्ड आफ्टर वर्ब्स लाइक, जिस सेंटेंस में वर्ब्स लाइक गो, कम, राइट, लिसन, स्पीक, रिप्लाई, टॉक, कंप्लेन, एक्सप्लेन, से ये आ जाएं, कुछ कहना, कुछ बताना, कुछ जताना, इन सब वर्ड्स के साथ टू प्रेपोजिशन तब लगता है जब किसी व्यक्ति विशेष को एड्रेस किया जाए। जैसे आई एक्सप्लेन, मैंने एक्सप्लेन किया, टू होम, किसे किया? माई पेरेंट्स। तो यहाँ पर टू का यूज मैंडेटरी हो जाता है, जरूरी हो जाता है, क्योंकि इसके बाद हम किसी व्यक्ति की बात कर रहे हैं जिसे हम अपनी बात या अपना डिस्कशन कंटिन्यू कर रहे हैं। इन केस देयर हैड बीन, आई एक्सप्लेन एवरीथिंग, अगर यही वाक्य होता कि आई एक्सप्लेन एवरीथिंग, मैंने सब कुछ बताया, There was no need of preposition, preposition की कोई ज़रूरत नहीं थी। I is subject, explained is verb, everything is complementing the sentence, मैंने सब कुछ बताया, यहाँ तक हमें कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जैसे ही my parents इस sentence में add हुआ तो एक connection establish करने के लिए हमें to का use करना था, कि किन्हें बताया, क्योंकि जब भी देखिए जब हम जाते हैं तो भी कहीं जाते हैं एक डेस्टिनेशन डिनोट होता है, कम, कौन आया, उसमें भी एक क्वेश्चन है, लिसन, हु इज लिसनिंग, कौन सुन रहा है, तो इन सब में वर्ब के साथ कोई ना कोई इसका ऑब्जेक्ट ज़रूर रहा होगा, जिस ऑब्जेक्ट को वर्ब से कनेक्ट करने के लिए हमें प्रेपोजिशन की ज़रूरत रहेगी। दीज आर सर्टन वर्ड्स, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो अपने साथ फिक्स प्रेपोजिशंस लेते हैं। एब्सटेन फ्रॉम, किसी चीज़ से परहेज करना, टू स्टे अवे, दूर रहना। सपोज आई से एब्सटेन फ्रॉम स्वीट्स, यू आर डायबिटिक, तुम्हें डायबिटीज है, मिठाइयों से दूर रहो, तो जैसे ही एब्सटेन आएगा आप क्या लिखेंगे, फ्रॉम। डिबार फ्रॉम, निकाल बाहर करना। ही वॉज इन्वॉल्व्ड इन मास कॉपिंग, देयरफॉर ही वॉज डिबार्ड फ्रॉम कॉलेज, वो मास कॉपिंग में इन्वॉल्व पाया गया, बहुत लार्ज स्केल पर नकल करते हुए पाया गया, He was debarred, उसे निकाल दिया गया from the college, तो debar from, deviate from mean when you stray from the path, जब आप रास्ते से भटक जाते हैं, deviate from, उसके लिए भी from आता है, so you have to memorize certain uses of preposition, descent from, emerge from, exclude from, prevent from, protect from, recover from, she is recovering from her illness, वो अपनी बीमारी से उबर रही है। डिलाइट इन, एब्जॉर्ब्ड इन, एब्जॉर्ब्ड इन मीन व्हेन यू आर लॉस्ट इन समथिंग, जब आप किसी चीज में बहुत, व्हेन यू डाइव डीप, गहराई में चले जाते हैं, जैसे व्हेन आई वाज रीडिंग द नॉवल आई वाज एब्जॉर्ब्ड इन इट, मैं उसके भीतर डूब गई, तो एब्जॉर्ब टेक्स इन प्रेपोजिशन आफ्टर इट, एब्जॉर्ब के साथ इन आएगा। डिलाइट इन, आई टेक डिलाइट इन टॉकिंग टू चिल्ड्रन, मुझे बच्चों से बात करने में बहुत खुशी मिलती है, तो डिलाइट इन। इंटरेस्टेड इन, आई एम इंटरेस्टेड इन नॉवेल्स, आई एम इंटरेस्टेड इन ट्रैवलिंग। वर्स्ड इन,
वर्स्ड इन मीन व्हेन यू आर वेल एक्वेंटेड विद, जब आप किसी चीज़ के बड़े तजुर्बेकार एक्सपीरियंस जो होते हैं. ही इज वेल वर्स्ड इन पोइट्री, उसे पोइट्री का बड़ा अनुभव है. तो वर्स्ड के साथ भी इन, एक्सपर्ट इन. देन अफ्रेड ऑफ, आई एम अफ्रेड ऑफ डार्कनेस, मुझे अंधेरे से डर लगता है. तो अफ्रेड टेक्स ऑफ आफ्टर इट, अफ्रेड के बाद आप ऑफ लगाएंगे. अश्योर्ड ऑफ, ही अश्योर्ड मी ऑफ माई गुड रिजल्ट, उसने मुझे मेरे अच्छे परिणाम का आश्वासन दिया. अश्योर्ड ऑफ, अवेयर ऑफ, बोस्ट ऑफ, शी बोस्ट्स ऑफ हर वेल्थ, वो अपने धन का बहुत शेखी बघारती है. बोस्ट ऑफ मीन व्हेन यू प्रोपेगेट, यू फ्लॉन्ट समथिंग, जब आप किसी चीज को बहुत दिखावा करते हैं. शी बोस्ट ऑफ, इंस्टेड ऑफ की बजाय. कॉन्फिडेंट ऑफ, आई एम कॉन्फिडेंट ऑफ माई परफॉर्मेंस, मुझे मेरी परफॉर्मेंस पर पूरा कॉन्फिडेंस है. डिजायरस ऑफ, इच्छुक होना. आई एम डिजायरस ऑफ डूइंग पोस्ट डॉक्टरेट. तो डिजायरस ऑफ मीन जब आप किसी चीज के इच्छुक हों. तो जैसे ही डिजायरस वर्ड देखेंगे आप कंटेक्स्ट को ध्यान में रखते हुए उसके साथ प्रेपोजिशन चूज करेंगे. जनरली उसके साथ ऑफ ही आता है. बट अगेन एंड अगेन आई एम टेलिंग यू, नेवर ब्लाइंडली फॉलो द रूल्स, कभी भी रूल्स को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना. वेन एवर देयर इज अ सेंटेंस, जब आपके सामने कोई सेंटेंस आए, फर्स्ट रीड इट, आप उसे रीड करें. देन टू और थ्री प्रेपोजिशंस में स्ट्राइक यू, आपको दो तीन प्रेपोजिशन सूटेबल लगेंगी उस सिचुएशन के लिए. देन यू टेक वन बाय वन, तब आप एक एक प्रेपोजिशन को उसके रूल्स के कंटेक्स्ट में देखेंगे. इज इट राइट? नो, इट इज राइट. तो सबसे पहले आपको एक सेंटेंस को, इररिस्पेक्टिव ऑफ एवरीथिंग, सब कुछ भूल कर उस सेंटेंस को देखना है. रूल्स को भी साइड पर रख दीजिए. दो तीन जो ऑप्शंस आपके माइंड में है उसके बाद आप रूल्स को देखें. जनरली स्टूडेंट्स व्हाट दे डू, दे जस्ट सी द वर्ड डिजायरस एंड दे पुट ऑफ प्रेपोजिशन ऑफ. बट ऑलवेज इट्स नॉट राइट, हमेशा हर रूल हर सिचुएशन में सही हो ये जरूरी नहीं होता. डिवॉइड ऑफ, किसी भी चीज से रहित होना. शी इज डिवॉइड ऑफ प्राइड, उसमें अभिमान नहीं है, अभिमान से रहित है. डिस्पोज ऑफ, व्हेन यू डिस्पोज ऑफ समथिंग, किसी भी चीज को जब आप फेंक देते हैं यूजलेस हो जाती है आपके लिए. अफेक्शन फॉर, अफेक्शन के साथ फॉर यूज होगा. शी मदर हैज अफेक्शन फॉर हर चिल्ड्रन, एक मदर का अपने बच्चों के लिए अफेक्शन होता है. तो अफेक्शन फॉर. अप्लाई फॉर, आई अप्लाइड फॉर द जॉब. एप्टीट्यूड फॉर, जब आप किसी चीज के लिए गट्स रखते हैं या आप में क्षमता होती है. एप्टीट्यूड यानी कि किसी भी चीज़ को करने के लिए उसके लिए जो टैलेंट्स चाहिए, जो गट्स चाहिए, वो अगर आप में हो. जैसे ही हैज़ एप्टीट्यूड फॉर मैथ्स, उसमें मैथ्स या रीजनिंग करने का एप्टीट्यूड है, वो टैलेंट है, वो कैपेसिटी है. एपेटाइट फॉर, किसी चीज़ की उत्कंठ इच्छा या भूख होना. एंक्शियस फॉर, कंपनसेशन फॉर, कंटेम्प्ट फॉर, केयर फॉर, डिजायर फॉर. सी डिजायर टेक्स फोर आफ्टर इट एंड डिजायरस टेक ऑफ आफ्टर इट. किसी चीज का इच्छुक होना, उसके साथ ऑफ लगेगा. किसी चीज की इच्छा होना, उसके साथ फोर लगेगा. क्लियर हुआ? आई हैव डिजायर फॉर अ कार, ओके. एंड इफ आई से आई एम डिजायरस ऑफ अ लग्जरी कार, गॉट इट? क्वालिफाइड फॉर, ही इज क्वालिफाइड फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर. रेडी फॉर, sorry for, useful for, sufficient for, wish for, yearn for. Yearn for mean when you earnestly wish something, जब आप किसी चीज को बहुत उत्कंठ इच्छा से चाहें. जैसे she has no kids, she yearns for one, उसकी कोई संतान नहीं है, वो उत्कंठ इच्छा करती है कि उसकी कोई संतान हो. mean when you are desirous from the core of your heart, जब आप अपने मन के अंदर से कोई चीज चाहते हैं, then we use the word yearn and yearn takes four after it. Access to, किसी चीज पर पहुंच होना. जैसे we don't have access to the technician room, हमारे पास technician room की access नहीं है. We cannot operate it, हम वहां जाने की इजाजत नहीं है. Accustomed to, when you are habitual to something, जब आपको किसी चीज की आदत हो जाती है. आई एम accustomed to going to the temple, कि मुझे temple में जाने का एक habit हो गई है.
A dear to, when you stick to something, जब आप किसी चीज से बहुत ज्यादा जुड़ जाते हैं, जैसे he adheres to his principles, वो अपने आदर्शों से हमेशा bound रहता है, या कह सकते हैं उनसे connected रहता है, he never compromise with them, वो अपने आदर्शों से कभी compromise नहीं करता. Adhere to mean when you strictly take a stand for something, जब आप डट कर किसी चीज का साथ देते हैं. Appointed to, applicable to, belong to, contrary to, mean it is contrary to my expectations, ये मेरी उम्मीदों के बिल्कुल विपरीत है, then we use contrary to. Due to, we all know when we describe some reason, she couldn't come due to illness, बीमारी की वजह से वो नहीं आ सकी, तो due takes to after it, due के बाद क्या आएगा, to आएगा. Devoted to, she is devoted to Lord Krishna, वो भगवान कृष्ण की भक्त है, तो devoted also takes to with it. Equal to, exception to, indifferent to, indifferent to जब आप किसी चीज के लिए neutral हो जाते हैं, आपको उसके लिए कोई स्तब्धता का भाव होता है ना, कि किसी चीज के लिए ना partial हो ना impartial, एकदम impartiality का जो भाव होता है, indifferent to, कोई फर्क ही नहीं पड़ता. She is indifferent to my tears, मैं रो रही हूँ, but she is indifferent to them, उसे मेरे आंसुओं से कोई फर्क नहीं पड़ रहा. Listen to me, mean kindly pay attention. Loyal to, a dog is loyal to his master. Obliged to, prefer to. See, when we use senior, junior, prior, inferior, these words, they take to after it. Generally, what we say, he is junior to me, he is senior to me. तो इन सब के साथ सीनियर जूनियर जिनमें पीछे ओ आर से एंडिंग हो रही है उन सब के साथ टू लगता है. रिड्यूस्ड टू, सब्जेक्ट टू, ट्रू टू, मीन ही इज ऑलवेज ट्रू टू हिज वर्ड्स, वो हमेशा अपने शब्दों पर खरा उतरता है. सफर फ्रॉम, इल विद, जस्ट हैव अ ग्लांस, सफर फ्रॉम किसी चीज से पीड़ित होना, इल विद किसी चीज से बीमार होना. If I say she is suffering from fever, उसे बुखार है, तो अगर मैंने suffer use किया, then I will say she is suffering from fever. And if I say she is ill with fever, बताना मुझे fever ही है, लेकिन अगर मैं suffer use करूँगी तो from लगाऊँगी, और ill use करूँगी तो with लगाऊँगी. By, by is used for active agent. बाय तो किसी एक्टिव एजेंट के लिए, जैसे फॉर इंस्टेंस फॉर ह्यूमन बींग्स, मीन किसी ह्यूमन बींग की फीवर जो है वो एक्टिव एजेंट थोड़ी है, इट इज एलमेंट, एक बीमारी है. बाय हम ह्यूमन बींग्स के लिए, जैसे यस्टरडे वी गेव द एग्जाम्पल, ही वॉज किल्ड बाय मोहन सोहन, तो बाय एक एक्टिव एजेंट के लिए आता है, टूल के लिए विद आता है. Acquainted with, किसी चीज से परिचित होना, I am acquainted with her background, मुझे उसका background पता है. Comparison with, busy with, I am busy with my studies, मैं अपनी पढ़ाई में व्यस्त हूँ, कहने में आता है पढ़ाई में, मैं के लिए जनरली हम क्या लगाते हैं, I am in, लेकिन नहीं, busy with. Afflicted with, जब आप किसी चीज से पीड़ित हो, she is afflicted with some disease और सम नेगेटिव इमोशन, कुछ भी. कंटेंटेड विद, किसी चीज से सेटिस्फाई होना, आई एम कंटेंटेड विद योर परफॉर्मेंस इन द एग्जामिनेशन, मुझे परीक्षा में आपकी परफॉर्मेंस से संतुष्टि है, तो कंटेंटेड विद. एंडोर्ड विद, जब किसी को कोई धरोहर दी जाती है, व्हेन समथिंग इज एंट्रस्टेड टू समबडी, जैसे ही वॉज एंडोर्ड विद अ लिटरेरी टेस्ट, उसे धरोहर में ही साहित्य की जो एक टेस्ट था, एक साहित्यकार का माइंडसेट मिला, तो एंडोर्ड विद, गिफ्टेड विद, इन्फेक्टेड विद, ओवरकम विद, सेटिस्फाइड विद, कंप्लाई विद. कंप्लाई विद मीन व्हेन यू फॉलो समथिंग, मीन कंप्लाई विद द रूल्स ऑफ दिस इंस्टीट्यूशन, आपको इस संस्था के सभी रूल्स को मानना होगा, फॉलो करना होगा, कंप्लाई टेक्स विद इट. डिस्पेंस विद, डिस्पेंस विद मीन गेट रिड ऑफ समथिंग, किसी चीज से पीछा छुड़ाना या किसी चीज से अलग होना. ही लॉस्ट हिज जॉब, ही हैड टू डिस्पेंस विद हिज लग्जरी आइटम्स, उसकी जॉब चली गई, उसे अपनी बहुत सारी लग्जरी आइटम्स छोड़नी
पढ़ी. डिस्पेंस विद मीन टू गेट रिड ऑफ समथिंग, किसी चीज को छोड़ना, त्यागना. मेडल विद मीन व्हेन यू गेट इन्वॉल्व इनटू समथिंग. डोंट मेडल विद दीज बॉयज, इन लड़कों के साथ मत उलझो. सिंपथाइज विद, सिंपथाइज विद द पुअर एंड नीडी, किसी के साथ सहानुभूति रखने के सेंस में आता है. ग्रैपल विद, ग्रैपल हैज द सेम मीनिंग एज मेडल. मेडल और ग्रैपल दोनों ही उलझने के सेंस में आते हैं, इनके साथ विद लगता है. कॉमेंट ऑन, कमेंट टेक्स ऑन, कॉमेंट ऑन दिस लेक्चर. ओके. डिसाइड ऑन मीन दे डिसाइडेड ऑन दैट इशू, किसी भी मुद्दे पर जब आप निर्णय लेते हैं, डिसाइड टेक्स ऑन विद इट. इंसिस्ट ऑन, किसी चीज पर बल देना. शी इंसिस्टेड ऑन कमिंग, उसने आने पर बहुत बल दिया. प्रिजुडिस अगेंस्ट, किसी चीज के लिए पूर्वाग्रह रखना. शी वॉज प्रिजुडिस्ड अगेंस्ट मी, वो मुझसे पूर्वाग्रह से ग्रसित थी मेरे प्रति. प्लीज्ड एट, आई एम प्लीज्ड एट योर परफॉर्मेंस. एंड व्हेन वी से आई एम प्लीज्ड विद यू, जब किसी व्यक्ति से आप खुश हो, वी टेक विद. एंड व्हेन वी आर प्लीज्ड विद सम हैपनिंग और विद सम थिंग और इंसिडेंट, देन वी यूज एट, आई एम प्लीज्ड एट. अबाइड बाय, अगेन इट मीन्स व्हेन यू फॉलो रूल्स, यू हैव टू अबाइड बाय द रूल्स ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन. एक्चुएटेड बाय, एक्चुएट मीन व्हेन यू ट्रिगर अप समथिंग, व्हेन अ थिंग और अ पर्सन गेट्स इनटू मोशन, वो किसी को कार्यमान कर देना, चलायमान कर देना, एक्टिवेट कर देना, एक्सेलरेट कर देना. टू मेक समथिंग हैपन और टू मेक समबडी डू समथिंग, जब आप किसी चीज को करने का कारण बनते हैं या किसी व्यक्ति से कुछ करवाने का कारण बनते हैं, देन वी यूज द वर्ड एक्चुएट. जनरली इट इज यूज्ड फॉर मशीन्स, बट इफ ह्यूमन बींग्स दे कैन मेक समबडी डू समथिंग, जब एक इंसान दूसरे इंसान से कुछ करवाता है, उसके लिए भी एक्चुएट यूज होता है. जैसे सी, दिस मोटर इज एक्चुएटेड बाय विंडमिल, विंडमिल चलती है, उसी से ये मोटर जो है वो चलायमान होती है. दिस एक्शन ऑफ हर्स, उसका ये काम, वॉज एक्चुएटेड बाय सेल्फिश मोटिव, उसके सेल्फिश मोटिव्स के जरिए ये काम करवाया गया. यानी कि इस काम को करने के पीछे क्या चीज, क्या एजेंट था, सेल्फिश मोटिव्स. तो ये भी एक एजेंट है, वेदर दे आर इमोशंस, कुछ इमोशंस भी एजेंट हो जाती हैं. तो एक्चुएट टेक्स बाय विद इट, क्लियर. रिलाई ऑन, किसी पर भरोसा करना. जैसे बिटवीन यू एंड मी ही कैन नॉट बी रिलाइड अपॉन, ये तुम्हारी और मेरी बात है, हम उस पर यकीन नहीं कर सकते, किसी तीसरे पर यकीन नहीं कर सकते, देन वी यूज रिलाई ऑन. शॉर्ट ऑफ, शॉर्ट ऑफ मीन कमी हो जाना. आई फॉल शॉर्ट ऑफ वर्ड्स व्हेन आई प्रेज यू, जब मैं आपकी तारीफ करती हूँ, मेरे पास शब्दों का अभाव हो जाता है. तो शॉर्ट ऑफ मीन्स व्हेन यू हैव समथिंग इन लेस क्वांटिटी, जब आपके पास कोई चीज बहुत कम क्वांटिटी में हो. अफ्रेड ऑफ, अशॉर्ड ऑफ, अवेयर ऑफ, बोस्ट ऑफ, कॉन्फिडेंट ऑफ, डिजायरस ऑफ, डिवॉइड ऑफ, डिस्पोज ऑफ, फियरफुल ऑफ, फॉन्ड ऑफ, ग्रिडी ऑफ, गिल्टी ऑफ, एक्यूज्ड ऑफ. जैसे उसे मर्डर का दोषी पाया गया, ही वॉज एक्यूज्ड ऑफ मर्डर, ना कि एक्यूज्ड विद मर्डर. समझ गए, एक्यूज टेक्स ऑफ विद इट, एक्यूज के साथ ऑफ लगेगा. जैसे ही वॉज फाउंड गिल्टी ऑफ मर्डर, गिल्टी के साथ भी ऑफ लगेगा. इग्नोरेंट ऑफ, जब आपको किसी चीज का अज्ञान हो, आप जानते ही नहीं हो. शी वॉज इग्नोरेंट ऑफ हर मिस्टेक, उसे तो अपनी गलती का पता ही नहीं था. इग्नोरेंट ऑफ. इररिस्पेक्टिव ऑफ, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. प्राउड ऑफ. वेरी ऑफ, वेरी ऑफ मीन व्हेन यू आर टायर्ड विद समथिंग, जब आप किसी चीज से थक जाते हैं. आई एम वेरी ऑफ डूइंग दिस अगेन एंड अगेन, मैं बार बार ये एक्टिविटी करके बोर हो गया हूँ, टायर्ड, एग्जॉस्टेड हो गया हूँ, तो उसके लिए वेरी ऑफ. वर्दी ऑफ, ही इज वर्दी ऑफ प्रेज, वो प्रशंसा का पात्र है. कैपेबल ऑफ, क्षमता होना. ही इज कैपेबल ऑफ डूइंग दिस टास्क, उसमें ये काम करने की क्षमता है. कैपेबल के साथ भी ऑफ लगेगा. एनवियस ऑफ, काइंड टू मीन शी इज वेरी काइंड टू मी, वो मेरे प्रति बहुत दयालु हैं. तो काइंड टेक्स टू आफ्टर इट, काइंड के बाद टू. प्रेफरेंस फॉर, आई हैव प्रेफरेंस फॉर
कॉफी रेदर देन टी, मैं टी की बजाय कॉफी प्रेफर करती हूँ। और अगर मान लीजिए प्रेफरेंस के बाद तो हमने फोर लगा दिया, लेकिन यही अगर प्रेफर वर्ड होता तब हम क्या लगाते, आई प्रेफर कॉफी टू टी, समझ गए, प्रेफर के साथ टू, प्रेफरेंस के साथ फोर। नॉन टू प्रिवेंट फ्रॉम। नाउ वी विल डिस्कस सम ऑफ द कॉमन एरर्स दैट आर रिलेटेड टू द यूज ऑफ प्रेपोजिशंस। श्रीलंका इज इन द साउथ ऑफ इंडिया, अपेरेंटली इट सीम्स करेक्ट, देखने में बिल्कुल सही लग रहा है। श्रीलंका इज इन इंडिया, इट साउंड दैट एज इफ श्रीलंका इज लोकेटेड इन द सराउंडिंग्स ऑफ इंडिया, कि वो तो इंडिया के अंदर अंदर ही है, इनसे तो यही डिनोट हो रहा है। श्रीलंका इज टू द साउथ ऑफ इंडिया मीन ये इंडिया के बाहर है, जब हम इन यूज करते हैं दैट मीन्स इट इज लोकेटेड इन वेरी मच इन इंडिया, इन इट्स पेरिफरी, इन इट्स सर्कमफेरेंस, वो उसके दायरे के अंदर है, जबकि ऐसा नहीं है, वो उसके बाहर है लेकिन साउथ डायरेक्शन में है, तो टू द साउथ ऑफ इंडिया। शी इज वेरी केयरफुल फॉर हेल्थ, अपनी हेल्थ के लिए बहुत केयरफुल रहती है। नो, शी इज वेरी केयरफुल ऑफ हर हेल्थ बिकॉज केयरफुल केयरलेस दे टेक ऑफ आफ्टर देम, इनके बाद ऑफ लगता है, शी इज वेरी केयरफुल ऑफ हर हेल्थ, और केयर के साथ क्या लगता है, फोर, शी केयर्स फॉर हर हेल्थ, अगर केयर शब्द होता फोर लगता, लेकिन केयरलेस केयरफुल है तो ऑफ लगेगा। द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज वेरी लेंथी, इज इट करेक्ट, द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज वेरी लेंथी, नो, द आंसर टू दिस क्वेश्चन, आंसर टू, आई कैन नॉट अग्री टू यू इन दिस मैटर, जस्ट कंपेयर दीज टू सेंटेंसेज, आई कैन नॉट अग्री टू यू इन दिस मैटर, ही अग्रीड विद माई डिमांड्स, बोथ ऑफ देम आर इनकरेक्ट, वाई, बिकॉज अग्री टू इज यूज वेन वी टॉक अबाउट ह्यूमन बींग, सॉरी, वेन वी टॉक अबाउट सम मैटर, जब हम किसी मैटर की बात करते हैं, किसी ओपिनियन की बात करते हैं, तब हम अग्री के साथ टू लगाते हैं, और जब हम किसी व्यक्ति विशेष के साथ सहमत होते हैं तब हम अग्री के साथ विद लगाते हैं, जैसे होना क्या चाहिए था, आई कैन नॉट अग्री, हम यहां पर अग्री किसके लिए यूज कर रहे हैं, यू के लिए यूज कर रहे हैं, यू जो है एक एक्टिव एजेंट है, ह्यूमन बींग है, तो यहां आई कैन नॉट अग्री विद यू होना चाहिए था, और यहां हम अग्री किसके लिए यूज कर रहे हैं, डिमांड्स के लिए कर रहे हैं या ओपिनियन के लिए कर रहे हैं, तो यहां पर हम क्या यूज करते, टू, ही अग्रीड टू माई डिमांड्स, क्लियर, आई हैव बीन वेटिंग फ्रॉम 3 आवर्स, मैं 3 घंटे से इंतजार कर रही हूं, अपेरेंटली इट ऑल्सो सीम्स करेक्ट, बट हैव बीन हैज बीन यूज, ओके, सो वी ऑल नो इट इज परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, वट इज प्रेफर्ड हेयर, Why since 3 hours, 3 hours is period of time, not point of time, four. I have been waiting for 3 hours. I bought this bag with $100. I bought this bag with $100, but whenever we talk about the cost and price of something, we buy something, then we use four. I bought this bag $400, clear? I bought this pen for 10 rupees. Mean when you talk about the value and worth of a thing, जब आप किसी चीज़ की value और worth बताना चाहते हैं, whether it is in money, भले वो money में हो या in terms of values, तब हम उसके लिए 4 का use करते हैं. Don't get confused on crossroads. Crossroad, चौराहा, okay? They are just like that. So whenever crossroad mean a fixed point of place, एक
फिक्स जगह आपको बताई गई है. रोड इज वेरी वाइड, रोड बहुत बड़ी है. बट व्हेन वी टॉक अबाउट क्रॉस रोड्स, चौराहा तो एक ही है, एक फिक्स जगह है, तो उसके साथ क्या यूज करना चाहिए था? एट. डोंट गेट कंफ्यूज्ड एट क्रॉस रोड्स, चौराहे पर कभी कंफ्यूज नहीं होना चाहिए. शी इज गुड इन मैथ्स. When we talk about someone's dexterity or skill or talent in a given subject, जब हम किसी एक विषय में किसी की महारत की बात करते हैं तो उसमें हम at का यूज करते हैं. She is good in maths. It's incorrect. She is good at maths. John has been absent from Friday. Has been used. Okay? Has been. Since, because Friday, it is a fixed day. John has been absent since Friday. The key of success is hard work. Mehnat safalta ki kunji hai, but not key of. It is key to success, key to happiness. I have ring in my finger. On my finger. Because whenever we talk about garments or jewels, we mostly prefer on. Put on your clothes. ठीक है? तो जब हम हमारे परिधान की या आभूषणों की बात करते हैं उनके लिए on prefer करते हैं. What is the time in your watch? तुम्हारी घड़ी में time क्या हुआ है? और में को सुनते ही हम in लगाएंगे, but it's incorrect. What is the time by your watch? My watch is slow by 10 minutes. मेरी घड़ी 10 मिनट पीछे है. By का यूज होगा. मेरी घड़ी में 3 बजे हैं. It is 3 o'clock by my watch. तो जब आप time बताने का सा जिक्र करते हैं तब time के लिए by preposition लगती है. He placed the ladder on the wall. He placed the ladder on the wall. What does it denote? इसका क्या भाव लग रहा है? He took the ladder and he fixed it on the wall. Does it solve the purpose? जब आप किसी ladder को लेकर उसे दीवार पर straight लगा देते हैं, क्या आपका purpose solve होता है उससे? No. You have to slant it a bit. आपको उसे थोड़ा सा टेढ़ा करना होगा. And you have to put some pressure or force in reverse direction to the wall. कि दीवार के विरुद्ध आपने फोर्सिबली उसको फिक्स किया है तो उसके लिए क्या यूज होगा? अगेंस्ट. एज वी हैव टॉक्ड, शी थ्रू हर डॉल अगेंस्ट द वॉल. उसने अपनी डॉल को दीवार पर दे मारा. अगेंस्ट मीन शी वांटेड टू डिस्ट्रॉय इट. वो चाहती थी कि ये टूट जाए. मीन अग्रेशन को शो किया उसने, अपने गुस्से को शो किया. तो अगेंस्ट मीन व्हेन यू पुट सम प्रेशर और फोर्स इन कॉन्ट्रेरी डायरेक्शन. जब आप विपरीत दिशा में कुछ जोर लगाते हैं उसके लिए अगेंस्ट का यूज होता है. He placed the ladder against the wall. The sun rises from the east. Suraj purv disha se ugta hai. Aur se ko dekhte hi hum from prefer karenge. But no, it's incorrect. The sun rises in the east. Open your book on page number 40. No. Already it's in the book. Why will you use in preposition twice? Already आपकी book में ढूंढना है और उसमें page में भी आप in prefer करेंगे. This is not right. Open your book on page number 40. It's incorrect. Either you say open your book to page number 40 or open your book at page number 40. Both are equally accepted. दोनों ही grammatically accept किए जाते हैं. At is preferred in British English. जो हमारी British English होती है उसमें हम at को prefer करते हैं. American English में to का use prefer किया जाता है. But both are grammatically accepted. Clear? The president came on helicopter. Very good. The president came in helicopter because on helicopter means he is standing on the helicopter. But it is not the case given. He is sitting in the helicopter. In a helicopter, you cannot stand, you cannot walk. Therefore, you will use in with helicopter.
And instead of helicopter, if aeroplane had been there, aeroplane diya hota, to on aeroplane. Clear? I told you that the transport means in which you can stand and walk. Aise yatayat ke sadhan, jinme aap khade ho sake, chal fir sake, unke liye on ka use bhi kiya ja sakta hai. इनका यूज सिर्फ उन्हीं ट्रांसपोर्ट मींस के लिए किया जाएगा जिनमें यू मस्ट सिट इन, जहां आपको बैठने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, जैसे इन कार, इन रोबोट, ओके, द वुडन स्मॉल बोट. एंड इफ आई टॉक अबाउट क्रूज, वी विल यूज आई वेंट ऑन क्रूज, बट इफ आई एम टॉकिंग अबाउट रोबोट, देन आई विल से आई वेंट इन रोबोट. क्लियर? ऑन, व्हेन आई टोल्ड यू, when we are talking about bike, bicycle or any animal ride, we prefer on. And if we go on foot, paidal chalne ke liye bhi on ka use kiya jata hai. She was married with a businessman. It's incorrect. She was married to a businessman, or in other words, this is a passive sentence. She was married. Had it been active, अगर ये active का case होता तब हम क्या करते, she married a businessman. तो she married a businessman active voice में correct होता, और अगर passive का passive ही रखना है तो she was married to a businessman, but never use she was married with somebody. Clear? My watch is slow from 10 minutes. 10 minutes से मेरी watch slow है, but my watch is slow by 10 minutes. They invited me for dinner. उन्होंने मुझे dinner के लिए बुलाया. It's very simple. No, it's incorrect. They invited me to dinner. Okay? We took rice and vegetable to dinner. Is it correct? Mean जब मैंने आपसे कहा कि dinner के लिए two लगेगा, तो आपने सोचा यहाँ भी हम vegetables और rice in food items के लिए two ही लगा देते हैं. I took rice and vegetables to dinner. इट मीन्स ऐसा साउंड हो रहा है जैसे कि मैं राइस और वेजिटेबल्स को डिनर पर लेकर गई. मीन आई अकम्पनीड देम, मैं उन्हें साथ लेकर गई. वेयर एज आई वॉन्ट टू से दैट आई टुक राइस एंड वेजिटेबल एज माई डिनर, मतलब मैंने उन्हें डिनर के रूप में खाया, देवर माई ईटेबल्स. तो इसके लिए मैं प्रेफर करूंगी इन डिनर. क्लियर हुआ कि आई टुक राइस एंड वेजिटेबल्स इन डिनर, मैंने भोजन में राइस और वेजिटेबल्स लिए. लेकिन जब हम इनविटेशन की बात करते हैं, दे इनवाइटेड मी फॉर डिनर और फॉर लंच, इट्स इनकरेक्ट. दे इनवाइटेड मी टू लंच, टू डिनर, इट इज एक्सेप्टेबल. क्लियर हुआ आपको? अवर एग्जामिनेशन बिगिंस फ्रॉम 1 मई. जनरली स्टूडेंट से 1 मई से हमारे परीक्षाएं शुरू हो रही हैं. एंड से इट टेक्स फ्रॉम, नो, अवर एग्जामिनेशन begins on 1 May because a specific date has been given. आपको एक तारीख दिनांक दे रखी है, आप उसके लिए on लगाएंगे. Now, I have seen previous year papers. In 2008 there was no question regarding preposition, but in 2016 preposition was not directly asked, but it was asked in the form of कॉमन एरर्स. जब आपको कॉमन एरर्स का टॉपिक उसमें दिया गया, उसमें दो सेंटेंसेस थे जो कि प्रेपोजिशन से रिलेटेड थे. वी वर इनवाइटेड फॉर लंच, इट इज इनकरेक्ट. वी वर इनवाइटेड टू लंच. राइट योर नेम इन द टॉप ऑफ पेज, पेज के टॉप पर अपना नाम लिखिए ऑन. एंड इफ आई से पेज के बीच में अपना नाम लिखिए इन द मिडल, गॉट इट. और अगर मैं कहूं अंत में लिखिए एट द एंड. क्लियर हुआ आपको? किसी पेज के टॉप पर लिखना है ऑन द टॉप, मिडल में लिखना है इन द मिडल, और एंडिंग में लिखना है एट द एंड. डाउट इज क्लियर? इन 2010 फिल इन द ब्लैंक्स वर गिवन. द थीफ केम इन थ्रू द ओपन विंडो. Because we have already discussed, when you come with some effort, crossing something, जब आप किसी चीज में से गुजर कर आते हैं, उसके लिए हम through का use करते हैं.
had it been ki wo darwaze se andar aaya tab maine kya use karna tha. The thief came in from the door. ठीक है, जो हमारा यूजुअल रास्ता है घर में आने का रास्ता क्या है, दरवाजा. जब कोई वहां से आएगा फ्रॉम, उसकी एंट्री के लिए क्या लगेगा, फ्रॉम. लेकिन ये कुछ अनयूजुअल है, किसी चीज को फान, अगर दीवार फान कर आते उसके लिए अलग प्रेपोजिशन होती. ये खिड़की में से आना है, जैसे टनल में से गुजरना है, किसी चीज के बीच में से होकर आना है उसके लिए थ्रू आएगा. नथिंग ही डिड वॉज एक्चुएटेड बाय फियर और ग्रीड. उसने जो कुछ भी किया उसे स्टिम्युलेट करने वाला या प्रेरित करने वाला भाव ना तो डर का था और ना ही लालच का था. तो एक्चुएटेड बाय, एक्चुएट का मतलब होता है किसी चीज को उत्प्रेरित करना, ट्रिगर करना, एक्सिलरेट करना, मोशन में लाना किसी चीज को. और उसके लिए कोई एजेंट चाहिए, एजेंट ह्यूमन बींग भी हो सकता है और इमोशन भी होगा. तो बाय फियर और ग्रीड. माई ब्रदर हैड वर्कड वेरी हार्ड, स्टिल ही डिड नॉट गेट थ्रू द एग्जामिनेशन. बिकॉज वी यूज फॉर एग्जामिनेशन और एनी टेस्ट ऑफ लाइफ वी यूज गो थ्रू, गेट थ्रू. व्हेन आई से गो थ्रू दीज पेजेस, गो थ्रू रामायण, रामायण को एक नज़र देख लो, यानी कि किसी चीज को पास करना. ठीक है, किसी चीज को पूरा फेस करते हुए जाना, वो भले एग्जाम हो या कोई रास्ता हो, कोई टनल हो, उनके लिए क्या यूज होगा, थ्रू, गेट थ्रू. द पेशेंट डाइड ऑफ द स्वाइन फ्लू. ठीक है, स्वाइन फ्लू इज वेरी कॉमन रीजन, तो डाई के साथ ऑफ आ गया. द टीचर स्पोक डैश यू वेरी हाईली. वेरी हाईली इट डिनोट्स दैट द टीचर नोज समबडी वेरी वेल. टीचर किसी को बहुत अच्छे से जानती है. हाईली किसी के लिए आप सुपरलेटिव्स में अगर बात कर रहे हैं, बहुत अच्छे उसके लिए कॉम्प्लीमेंट्स दे रहे हैं, मीन यू नो इट वेरी वेल, यू हैव विटनेस्ड इट. एंड व्हेन यू डिलीवर द इंफॉर्मेशन दैट यू नो एंड यू हैव विटनेस्ड, वी यूज स्पीक ऑफ. क्लियर हुआ? थैंक यू.